वो कह रहे हैं कि बाबू आपने खाना खाया हमें बताया भी नहीं। तो बेटा बाबू सोना धोखा है, पढ़ लो बेटा, मौका है। तो क्या हाल चाल बच्चा लोग, कैसे हैं आप लोग? कैसे चल रहा पढ़ाई लिखाई? होपफुली सब अच्छा चल रहा होगा। आज कहानी टाइम। और इस कहानी का आपके प्रिपरेशन में क्या रेफरेंस है? भले ही आप किसी भी चीज का प्रिपरेशन कर रहे हैं, हम उसकी बात करेंगे। चलिए, लोग जो होते हैं ना हमारे आसपास के, कि लोग क्या कहेंगे, लोगवा क्या कही वाला सीन। तो एक कहानी सुनाते हैं। कहानी क्या है कि गांव में एक बाप और एक बेटा जाता है मेला, और मेला में खरीदता है गधा। है गधा, सो हाउस होल्ड वर्क्स होते हैं गधा से, मतलब कुछ काम वाम किसानी में। ठीक है। तो और गधा मेले से खरीद के और ये आराम से टिकटिंग टिकटिंग घर आ रहे होते। दोनों ऐसे, गधा भी चल रहा होता है, दोनों बाप बेटा भी चल रहे होते हैं। अब इनको कुछ लोग देखते हैं, वही जो लोग से आप परेशान रहते हैं वैसे लोग। अब बोलते हैं कितना बेवकूफ बाप बेटा है, गधा भी खरीद लिया और गधा भी चल रहा है, खुद भी चल रहा है ऐसे धूप में। तो बाप सोचता है कि लोग तो सही बोल रहे हैं, क्या करें? तो बाप बोलता अच्छा बेटा ऐसा करो, तुम इसमें चढ़ जाओ। तो क्या हुआ, बेटा गधे पे चढ़ गया। फाइन। अब फिर टिकटिक टिकटिक धीरे धीरे बात आगे बढ़ रही है। कुछ लोग और दिखे। लोग बोले कितना सेल्फिश बेटा है यार, कितना मतलबी बेटा है कि बाप पैदल चल रहा धूप में, बेटा खुद गधे पे बैठा है। तो बेटा सोचा ये लोग तो सही बोल रहे हैं। तो ऐसा इसने क्या किया, इसने बाप को चढ़ा दिया कि पिताजी आप चढ़ जाइए। और फिर कुछ लोग मिले इधर। लोग कहते हैं कितना बेवकूफ बेटा है, बाप चढ़ा हुआ है और बेटा नीचे, बेशरम कहीं का। तो बेटा सोचता है ऐसा करते हैं, दोनों चढ़ जाते हैं। थोड़ी देर बाद बाप और बेटा दोनों चढ़ गया। बढ़िया, गधा जा रहा है, घर की ओर पहुंच रहे। और कुछ लोग दिखे इधर। लोग कह रहे ये देखो तो लोग को, कितना बेशरम है, बेगैरत। एक छोटा सा निरीव गधा है, इस पे दो लोग चढ़ गए हैं, बेचारा मासूम जानवर। तो बाप बेटा सोचा रहे हाँ ये बात भी तो सही बोल रहा है। तो क्या किया, अब इन्होंने एक एक डंडा ढूंढ के लाए और डंडे में उल्टा गधे को बांध दिया ऐसे करके। और फिर इस तरह से लेके गांव जा रहे हैं। अब देखिए, ये भी ठीक था, ये भी ठीक था, ये भी ठीक था, बात यहां तक। अब तो इन्होंने गड़बड़ कर दिया लोगों का, बात सुन सुन के। तो अब इस कहानी से रेफरेंस क्या है, बात करते हैं आपके जीवन में। तो देखिए क्या सीन है कि मान लो कि आप हैं हंसते खेलते और आप प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो आपको करना क्या है, इन लोगों से बचने के लिए, ये जो बहुत तरह की बातें आ रही हैं इनसे बचने के लिए आपको खुद को आइसोलेट करना है। अब बोलोगे आप बाहर में एक बाउंड्री बनाना है, कैप्सूल। ठीक। अब इस कैप्सूल के से जो कोई भी लोग हो, मतलब पड़ोस के लोग, दूर के अंकल आंटी, आपका दूर का दोस्त, बात कुछ आए, कैप्सूल से टकराए, बाहर चला जाए। समझ रहे? मोदी जी कुछ बोल दिए, मतलब क्या, कुछ पॉलिटिकल डिस्कशन हो रहा है कि इस बार जेई नहीं होगा, इस बार बोर्ड का मार्क्स ऐड करेंगे, बात आए, बाहर चला जाए। इफेक्ट आप पे ज्यादा नहीं होना चाहिए। और हाँ, आपके जो बाबू सोना हैं, अगर वो कह रहे हैं कि बाबू आपने खाना खाया हमें बताया भी नहीं, तो बेटा बाबू सोना धोखा है, पढ़ लो बेटा, मौका है। समझ रहे बात? तो इधर भी बात ऐसे आए, बाहर निकल जाए। समझ रहे? और मान लीजिए मार्क्स कभी कम आ गए, आपके पापा मम्मी बोल रहे हैं कि बेटा छोड़ दो, बहुत हो गया, नहीं हो पाएगा तुमसे। वो नहीं देख पाते हैं आपको इतना तकलीफ में, जितना तकलीफ से आप गुजरते हैं। कुछ बड़ा करने के लिए तकलीफ तकलीफ तो होता ही है। तो ठीक है, बाहर। तो आपको अपने चारों तरफ एक बाउंड्री बनाना है, और जो भी आलतू फालतू चीजें आए उनको बाहर से बाहर ही भेज दीजिए। अंदर सुरक्षित रहिए और अंदर बढ़िया पढ़ाई कीजिए और पढ़ते रहिए। अगर आप सबकी बात मानने पे बैठेंगे तो वही गधे वाली बात हो जाएगी। समझ रहे? तो पढ़ाई करते रहिए, और इन सब लोगों की बातों में नहीं पढ़ना है। कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना, कम नंबर आए ज्यादा नंबर आए, बस पढ़ते रहिए। पढ़ते रहेंगे, करते रहेंगे, हो जाएगा। कुछ भी प्रिपरेशन कर रहे हैं और लोगों का बात सुनेंगे तो वही फिर फाइनली गधा गर्दन पे टांग के आपको आगे जाना पड़ेगा। उस कंडीशन में हमें नहीं जाना है।
तो बढ़िया अंदर आइसोलेशन में बढ़िया पढ़ाई कीजिए, या फिर जो कुछ भी कर रहे हैं आप, पढ़ाई के अलावा आप कुछ भी गोल सेट करके आप मेहनत कर रहे हैं तो आप वो करते रहिए और पढ़ते रहिए, फोड़ते रहिए। चलिए तब तक के लिए ओके, बाय।